हेलो गाइस, मैं संकेत उपाध्याय आपका अपने यूट्यूब चैनल संकेत क्लासेस पर स्वागत करता हूं। आज मैं आपके साथ अपना एनटीपीसी का स्कोर शेयर करने वाला हूं, जो अभी सीबीटी 2 का रिज़ल्ट आया है लेवल 2 और लेवल 5 का। उसके लिए अभी टाइपिंग टेस्ट के लिए हो चुका है। ये आप देख सकते हैं कि मेरा वैसे इलाहाबाद जोन था, तो मैं इलाहाबाद जोन का आपको दिखा रहा हूँ। इलाहाबाद जोन में 18 को अपन ऊपर से देखें अगर हम, तो लेवल 5 का जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हो, अपना रोल नंबर इसमें चेक कर सकते हैं। और ये कट ऑफ है लेवल 5 का। और लेवल 2 के जो लेवल 2 में हुआ है उन लोगों का रोल नंबर लिस्ट ये रही, और शॉर्ट लिस्टिंग के लिए ये रही। तो इसमें जो कैंडिडेट लिए गए हैं वो 8 टाइम्स लिए गए हैं, पर लेकिन इसमें दो जो पोस्ट हैं लेवल 5 की जिसमें टाइपिंग नहीं होना था, उसकी वैकेंसीज अभी ऐड नहीं हुई हैं। उनकी जब ये हमारा टाइपिंग हो जाएगा उसके बाद ऐड की जाएंगी। उसके बाद फिर फाइनल मेरिट बनेगी, जो डीवी और मेडिकल के लिए बुलाए जाएंगे बच्चे, उसमें डायरेक्ट वहाँ से ओपन जाएंगे। जैसे मैं बता दूँ दो पोस्ट कौन कौन सी हैं। ये इलाहाबाद की जो वैकेंसीज़ हैं, इसमें हम देख सकते हैं कि जो गुड्स गार्ड है, गुड्स गार्ड में 1014 और 392 ये टोटल वैकेंसीज़ हैं गुड्स गार्ड की। तो ये अभी इंक्लूड नहीं की गई हैं इन वैकेंसीज़ में। जिनका ये टेंस लिया गया है वो इसमें ये वाली इंक्लूड नहीं है। और एक ये सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क है, 483 एंड 262, अप्रॉक्स 4 to 6 7 8 9 अप्रॉक्स 2000 के आसपास जो वैकेंसीज़ हैं वो अभी इसमें इंक्लूड नहीं की गई हैं, जिसका 8 टाइम्स होता है 16,000। तो 16,000 बच्चे अभी कम लिए गए हैं इस वजह से। और बाकी जो रिमेनिंग सीट्स हैं लेवल 2 और लेवल 5 की, उसमें हम अगर मल्टीप्लाई बाई 8 करते हैं तो 10,000 बच्चे होते हैं, जो हम लेवल 5 और लेवल 2 में देख सकते हैं। जैसे आप देखो लेवल 5 का जो कट ऑफ आया है अनरिजर्व का 82 है, और जो लेवल 2 का हमारा कट ऑफ है वो है 81 अनरिजर्व का। बाकी सब अपने अपनी देख सकते हैं। ये लेवल 2 का हमारा रिज़ल्ट है और ये लेवल 5 का है। तो मैं अपना स्कोर कार्ड अगर आपके संग शेयर करता हूँ, तो मेरा स्कोर कार्ड ये रहा। आप देख सकते हैं कि मेरे लेवल 2 में 88 मार्क्स हैं और लेवल 5 में 89.075 हो गए। एक नंबर बढ़ गया है। आई डोंट नो, मैंने आंसर की मैं जब काउंट किया था तब 88 थे। मे बी नॉर्मलाइजेशन हुआ हो या फिर कोई क्वेश्चन रॉन्ग आया हो, उसके एक्स्ट्रा मार्क्स मिले हो लोगों को। मैंने उस हिसाब से अपनी आंसर की नहीं देखी थी, तो उस हिसाब से मेरे 89 लेवल 5 में हैं और लेवल 2 में 88 हैं। तो मेरा टाइपिंग के लिए लेवल 5 और लेवल 2 दोनों क्लियर हुआ है। अब इस टाइपिंग के बाद अब होगा मेडिकल एंड डीवी। मेडिकल डीवी के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए हमारी गुड्स गार्ड वाली पोस्ट और सीनियर कमर्शियल वाली पोस्ट के जो वैकेंसीज़ हैं वो भी इंक्लूड हो जाएंगी। फिर उन वैकेंसीज़ को मिला के, और जो इसमें से क्वालिफाई करते हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, उन वैकेंसीज़ का 1:1 लिया जाएगा। टोटल जो वैकेंसीज़ हैं हमारे इलाहाबाद जोन में, और इलाहाबाद जोन में अगर हम स्टेशन मास्टर की लेवल 6 वाली पोस्ट अगर हटाएं तो 4 और लेवल 3 वाली भी इंक्लूड हो जाएंगी, क्योंकि लेवल 3 में भी टाइपिंग नहीं थी, इसलिए लेवल 3 का भी रिजल्ट नहीं उन्होंने नहीं दिया है। लेवल 3 गुड्स कार्ड और सीनियर कॉमर्शियल का जो पोस्ट है, इन सब की वैकेंसीज़ अभी इन सब की वैकेंसीज़ का भी 8 टाइम्स लिया ही नहीं गया है। तो इन सब को हटा दिया जाएगा। इनको फिर बाद में इंक्लूड किया जाएगा जब यहाँ से लोग क्वालिफाई कर लेंगे। उसके बाद फिर टोटल हमारे पास इतनी वैकेंसीज़ हैं 4030, जिसमें से अगर हम स्टेशन मास्टर और कॉमर्शियल अप्रेंटिस को हटाते हैं इसमें से 3, तो लगभग 350 पौने 400 के आसपास ये पोस्ट हट के उसका हमें 1:1 इतने कैंडिडेट हमें सिलेक्ट मिलेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके लिए। और इसका जो अपना टाइपिंग टेस्ट है वो 12 अगस्त को होगा। तो तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, ऐसे ही पढ़ते रहें। और कोई अपडेट्स होगी तो मैं आपको बताऊंगा। एसएससी के लिए भी अपडेट्स होगी तो मैं आपको बताऊंगा। मेरा भी स्किल टेस्ट के लिए हो चुका है एसएससी के लिए, उसका भी मैं जल्द स्कोर कार्ड आपके संग शेयर करूंगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।